ब्राउन के अंदर? ये भी सर 2 दांत में है, इतना बड़ा माशाल्लाह। माशाल्लाह। इसकी हमारी डिमांड है 12 लाख रुपए। ये 12 लाख डिमांड कर रहे हैं, तो ये फाइनल कितने का देंगे? फाइनल 10 लाख का देंगे। फाइनल 10 का देंगे। 2 दांत में है ये भी 2 दांत के अंदर पता है। ये देखें पीछे से गुलाई चेक करें इसका, गुलाई के अंदर है, आलू नहीं डाले हमने, भरपूर जो है ना गुलाई के अंदर अच्छी इस तरह माशाल्लाह माशाल्लाह भी है ना साथ में। 12 लाख डिमांड कर रहे हैं भाई, 10 की फाइनल भाई कहने देंगे। ये देखें तो 2 दांत के अंदर है ये भी। आगे ये कितने? इसकी 5 लाख डिमांड। इसकी 2 दांत 2 दांत, ये भी 2 दांत के अंदर। तो फाइनल ये कितने का? फाइनल हो जाएगा 4.5 लाख। ये फाइनल 4.5 का हो जाएगा जी। जी भैया 9 जोड़ी 9 लाख की। ये देखें जी, ये 9 लाख की भाई कह रहे हैं जोड़ी मिलेगी फाइनल। तो अगर किसी भाई को चाहिए हो तो वो भाई का नंबर वगैरह लेकर देंगे। ये भी 450 में मिल जाएगा। तो ये दोनों जोड़ी माशाल्लाह देख सकते हैं, ये दोनों ठीक है। ये दोनों जो है ना 9 लाख की जोड़ी कह रहे हैं भाई। तो आगे ये कितने की? 450 में फाइनल। 4.5 के अंदर फाइनल। इसका कलर का पैसे ये वाला, ये 4.5 के अंदर वाइट आ गया माशाल्लाह। गोल्ड और सारे ही हैं जानवर इनके। तो ये वाइट में पूरे 4 लाख में, ये पूरे 4 के अंदर आ जाएगा। ये दांतों में ये क्या है? 2। तो ये जो जोड़ी आपने बताई है ये भी 2 दांत, ये सारी 2 दांत में है। ये जो जोड़ी आपने बताई इसमें एक 4 दांत है ये वाला, अच्छा दूसरे वाला 2 दांत। भाईजान ये जो पहले जोड़ी दिखाई है ना उधर आपको, वो एक 4 दांत में है। ये वाला, ये व्हाइट वाला जो है ना ये 4 दांत में है। जो दूसरी साइड वाला वो 2 दांत। वो 2 दांत। तो अब आगे ये दिखाएं जरा आपके पास। सर इसकी डिमांड है हमारी 5 लाख रुपए। 5 लाख। 2 दांत है मुँह से। 2 दांत के अंदर फाइनल ये कितने का देंगे? सर ये होगा 490 का। हम थोड़ी सी डिमांड कर रहे हैं, ज्यादा नहीं कर रहे। 490 के अंदर भाई कह रहे हैं फाइनल होगा। तो ये कितने का था सब लोग? अच्छा जी, इस टाइम मैं मनावा मंडी के अंदर बिल्कुल एंड के करीब नाला, बिल्कुल उस हाथ ऑपोजिट साइड पे नाला है, तो उसके इस साइड पे मैं आया हूँ। तो आमिर और उस्मान भाई का कैटल फार्म है। ये 2 भाई हैं, इनके ये कैटल फार्म आपको दिखाते हैं, इनका विजिट कराते हैं। छोटे साइज के बच्चे हैं, लेकिन रेट वगैरह इनकी अपडेट लेकर आपको देते हैं मुनासिब रेट के अंदर। आपको ये बच्चे दिखा रहा हूँ आपका भाई। तो आप लोग बस ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं। अच्छा जी, उस्मान भाई के पास इस टाइम मौजूद है हम। तो उस्मान भाई सर रेट के अपडेट लेते हैं। उस्मान भाई हमें मुनासिब रेट के अंदर बताई दें सारे। तो ये कितने कितने दांत पे हैं? ये सर 2 दांत है हमारे पास, सारे बच्चे 2 दांत में हैं जी बिल्कुल। जो 4 दांत वगैरह वाला कोई? 1-2 है 4 दांत वाले, 1-2 हैं जी 4 दांत में। ज्यादातर इनके बच्चे 2 दांत के अंदर है। माशाल्लाह गोल्ड और जानवर है इनके पास खूबसूरती के अंदर भरपूर। तो ये सबसे पहले ये साई वाली आप बताएं मुझे, इसकी क्या डिमांड कर? सर इसकी डिमांड है 3,75,000। 375 जी। तो ये फाइनल कितने का देंगे? सर फाइनल हम इसको ये 3.25 तक दे देंगे। 3.25 का दे देंगे जी। तो अगर कोई भाई हमारे चैनल को देखकर आए तो उससे क्या? उससे हम प्यार मोहब्बत करेंगे, पूरा प्यार मोहब्बत। बिल्कुल पूरा प्यार मोहब्बत करेंगे जी, पूरा प्यार मोहब्बत होगा। तो ये अगला ये बच्चा ये इसका भी वही, ये भी 3.25 का, ये भी जी 3.25 के अंदर हो जाएगा। और दांतों में ये कितना? दांत में 2 दांत में है ये भी 2 दांत के अंदर है जी। और ये आगे ये 3.30 का हो जाएगा। ये 3.30 के अंदर हो जाएगा जी फाइनल। भाईजान इसके अंदर सिर्फ 5,000 के पे भर है जी। तो लेकिन खूबसूरती में ये भी पूरा है जी। और जानवर भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह सारे गोल मटोल है इनके पास। और ये दांतों में ये कितने? 2, ये भी 2 दांत में है। अच्छा जी, ये आगे ये वाला ये हो जाएगा 3.40 में। ये 3.40 के अंदर हो जाएगा जी। और ये भी दांतों में 2, ये भी 2 दांत के अंदर है माशाल्लाह खूबसूरती में भी पूरे। और अब आगे ये ब्लैक ब्यूटीज के अंदर। तो ये ब्लैक ब्यूटी ये कितने की दे रहे हैं सोन भाई? ये होगा 3.80 का। ये 3.80 के अंदर जी। तो ये दांतों के अंदर 2। तो गर्म लग रहा है नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं। ये वैसे मुझे फील हो रहा है कि गर्म है, लेकिन भाई कह रहे हैं नहीं वैसे ही कर रहा है जानवर। तो है ये बहुत खूबसूरत और शरीफ आदमी है। ये 14 ये कितने का देंगे? ये होगा पूरे 4 का। ये पूरे 4 के अंदर? पूरे 4 का फाइनल। ये पूरे 4 के अंदर हो जाएगा माशाल्लाह गोल मटोल बच्चा है जी। तो ये देख सकते हैं आप जी बिल्कुल। तो कोई ये आलू की खुराक कोई नहीं है? नहीं सर वंडा हैं ये वंडा वगैरह सारा आलू डालते हैं ये वंडा वगैरह माशाल्लाह जानवर खूबसूरती के अंदर सारे इनके पास। तो अब ये आगे ये भी साई वाली के अंदर आया जी। तो ये दांतों में इसका क्या बताया? ये भी 2 दांत जी। ये 4 दांत है। ये 4 दांत के अंदर भी 2 दांत इधर भी, ये 2 बाकी भी सारे 2 दांत है, सिर्फ ये 4 दांत के अंदर आया इधर। तो ये इसकी क्या डिमांड? इसका भी 4 लाख फाइनल। इसका भी 4 फाइनल होगा जी। अच्छा जी, इसका भी ये 4 फाइनल होगा माशाल्लाह जानवर सारी खूबसूरती के अंदर ही है गोल मटोल है इनके पास। तो ये आपके उस्मान भाई ये अपने? ये सारे ये हमारे अपने हैं, ये सारे 60 जानवर है हमारे। तो इसका भी बताएं जरा। ये अमर भाई बताएंगे, आप इधर आए आपको बड़े जानवर दिखाते हैं। बड़े जानवर पहले बड़े जानवर देखते हैं फिर आपको दूसरे भी दिखाते हैं। मैं ताए तो क्या
ये देखें सर, ये इसकी क्या डिमांड कर रही है साइज? सर इसकी 5 लाख डिमांड कर रहे हैं हम। 5 लाख कर रहे हैं। दो दांत है ये मुंह से। तो ये 2 दांत में है, 5 जी। लाख डिमांड हो रही है। ये फाइनल कितने का देंगे उसको? सर ये फाइनल हो जाएगा 10 लाख, 10,000 का बेची कर लेंगे। 10,000 की बेची हो जाएगी, जी। यानी कि 490 के अंदर ये हो जी। जाएगा। ये 490 के अंदर हो जाएगा जी। जी तो 2 दांत के अंदर है ये भी। बिल्कुल 2 दांत। और ये वाली ब्यूटी मैं ये भला पुत दोदा चोगा है भी दोंदा ही है जी। ये भी 2 दांत के अंदर है जी। तो ये 5.5 लाख डिमांड है, 5 फाइनल है। 5 फाइनल होगा। हाँ जी। ये 5.5 डिमांड है, ये भी 5 के अंदर फाइनल होगा। हाँ जी। तो मेरी 5.5 डिमांड है, 5 फाइनल है। ये भी दोनों यानी कि 10 की जोड़ी हो जाएगी। जी 10 की जोड़ी 10 की जोड़ी हो जाएगी। अच्छा। यानी ये देख सकते हैं दोनों चोलिस्तानी है। तो खूबसूरत प्रिंट के अंदर है माशाल्लाह। हाँ जी। गोल मटोल जानवर है। ये जानवर है हमारे। तो आगे ये आगे है आपको जी बड़ा शेरू दिखाते हैं। चोलिस्तानी जो है ना गोल्डन कलर जी के अंदर। थोड़ा पीछे ये से तो माशाल्लाह ये भी खूबसूरती के अंदर भरपूर है। हाँ जी। तो इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं भाई? सर इसकी 4 लाख डिमांड कर रहे हैं। 4 डिमांड कर रही जी है। इसकी फाइनल खूबसूरती का रेट है हमारा। खूबसूरती का रेट है। हाँ जी। तो ये फाइनल कितने का देंगे? सर ये फाइनल हो जाएगा 375 में। 375 के अंदर हो जाएगा जी। तो दांतों में ये क्या? 2। ये भी 2 दांत के अंदर आया है। हाँ। दोनों के अंदर ये भी सर 2 दांत में है, इतना बड़ा माशाल्लाह। माशाल्लाह। इसकी हमारी डिमांड है 12 लाख रुपए। ये 12 लाख डिमांड जी। कर रहे हैं। तो ये फाइनल कितने का देंगे? फाइनल 10 लाख का देंगे ये। फाइनल 10 का देंगे। 2 दांत में है ये। ये भी 2 दांत के क्या अंदर पता है, ये देखें पीछे से गुलाई चेक करें इसकी। गुलाई के अंदर है। आलू नहीं डाले हमने। भरपूर जो है ना गुलाई के अंदर अच्छी इस तरह पल्ले हुए हैं सारे माशाल्लाह। माशाल्लाह भी कहना साथ में। 12 लाख डिमांड कर रहे हैं भाई। 10 की फाइनल भाई कहने देंगे। ये तो देखें 2 दांत के अंदर है ये भी। आगे ये कितने? इसकी 5 लाख डिमांड। इसकी 5 2 दांत 2 दांत। ये भी 2 दांत के अंदर। तो फाइनल ये कितने का? फाइनल हो जाएगा 4.5 लाख। ये फाइनल 4.5 का हो जाएगा जी। 9 लाख की जोड़ी मिलेगी ये वाली। ये भैजान 9 ये लाख जोड़ी की। 9 लाख की। ये देखें जी ये 9 लाख की भाई कह रहे हैं जोड़ी मिलेगी फाइनल। जी तो अगर किसी भाई को चाहिए हो तो वो भाई का नंबर वगैरह लेकर देंगे। ये भी 450 में मिल तो जाएगा। ये दोनों जोड़ी माशाल्लाह देख सकते हैं। ये दोनों ठीक है। ये दोनों जो है ना 9 लाख की जोड़ी कह रहे हैं भाई। तो आगे ये कितने की? 450 में ये फाइनल। 4.5 के अंदर फाइनल। इसका कलर का पैसे ये वाला ये 4.5 के अंदर ये वाइट आ गया आगे। माशाल्लाह गोल मटोल सारे ही हैं जानवर इनके। तो ये वाइट में पूरे 4 लाख में। ये पूरे 4 के अंदर आ जाएगा। इस दांतों में ये क्या है? 2। तो ये जो जोड़ी आपने बताई है ये भी 2 दांत। ये सारी 2 दांत में ही है। ये जो जोड़ी आपने बताई इसमें एक 4 दांत है ये वाला, अच्छा दूसरे वाला 2 दांत। भाईजान ये जो पहले जोड़ी दिखाई है ना उधर आपको वो एक 4 दांत में है। ये वाला ये व्हाइट वाला जो है ना ये 4 दांत में है। जो दूसरी साइड वाला वो 2 दांत। वो 2 दांत। तो अब आगे ये दिखाएं जरा और। आगे जी आगे सर माशाल्लाह। ये तो सारे हुए हैं अभी। ये नहीं हुए थे, वो वाले हो गए थे। वो वाले हो गए। ये वाइट रह गया बस। ये आमर साहब इधर है सर। हाँ सर ये बताएं इसका क्या कह रहे हैं? सर इसकी डिमांड है हमारी 5 लाख रुपए। 5 लाख 2 दांत है मुँह से। 2 दांत के अंदर फाइनल ये कितने का देंगे? सर ये होगा 490 का। हम थोड़ी सी डिमांड कर रहे हैं, ज्यादा नहीं कर रहे। 490 के अंदर भाई कह रहे हैं फाइनल होगा। तो ये कितने का? ये डिमांड क्या है इसकी? ये दांतों 4.5 लाख डिमांड इसकी। 4.5 डिमांड है। दांतों में दांतों में 2। ये भी दांतों में 2। तो फाइनल 4 लाख का। ये 4 का फाइनल हो जाएगा जी। तो ये साई वाली इसकी डिमांड है 3.5 लाख रुपए। 3.5 डिमांड है। जी तो ये फाइनल कितने का देंगे? ये फाइनल हो जाएगा पूरे 3 लाख का। ये पूरे 3 का हो जाएगा। हाँ दोनों ही अभी। 280 इसका 280 इसका इसका भी 280। दोनों के भाईजान 280 होगा दोनों जी। का। तो अब भैया आप ये हमारा माशाल्लाह जानवर है यहाँ से लेकर। ये भी हमारे अपने सारे लिए एक बार वाले हैं। जानवर तो दिखा दो। ये यहाँ सारे टोटल अपने भाई ये गारे वाले हैं ये भी माशाल्लाह। ये दिखा दें। ये आपके सारे पीछे। भाई के अपने हैं सारे जानवर इनके। चिश्तिया से लेकर आया है, जिला बहावल लगा तहसील चिश्तिया। तहसील चिश्तियाँ से लेकर आए हैं भाई जिला बहावलनगर से। तो जी। आप भाई अपना नंबर वगैरह कर दें। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान। हाँ जी जी उस्मान भाई अपना नंबर वगैरह में करें। ये मेरा नंबर है 0307 0307 81 66 194 81 66 194। 0307 8166 ठीक है ये इनका नंबर है। उस्मान नाम है इनका। जी। तो ये आप उस साइड पे देख सकते हो पीछे ट्रक खड़ा है। जी, बिल्कुल। ट्रक के दूसरी साइड पे गंदा नाला है बिल्कुल। मंडी के एंड पे आके। जी। तो आप बिल्कुल ये दीवार के साथ आएंगे तो बिल्कुल एंड पे करके इनका ये फार्म है। जी। तो आप इधर आए इधर विजिट करें। बिल्कुल और जो आपकी वजह तो से आएगा उसको प्यार मोहब्बत करें। पूरा प्यार मोहब्बत भाई कहने करेंगे। जानवर इनके पास सारे ही माशाल्लाह खूबसूरती में पूरे हैं। जसामत भी भरपूर है। तो आप लोग इधर आए इनके साथ रब्ता करें। इनका नंबर आपके साथ मैंने शेयर कर दिया। तो
आप लोगों को अगर अपने किसी फार्म की वीडियो वगैरह बनवानी किसी भाई को, तो वो भी मैं अपना नंबर पर शेयर करता हूँ, तो आप लोग उसे देखकर मुझे रब्ता करें मेरे साथ, तो इंशाल्लाह उसके भी फार्म की भी वीडियो हम बनाएंगे इंशाल्लाह उधर आके। थैंक यू। अभी के लिए अस्सलाम वालेकुम।